हेलो गाइस। तो कैसे हैं आप सब। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल वी टेक पर। गाइस, थंबनेल देखकर तो आपने जान ही लिया होगा कि आज हम किस चीज़ पर बात करने वाले हैं। तो गाइस, पबजी से रिलेटेड ये वीडियो है। पबजी में साउंड माइक जो करता है ग्लिच, माइक ग्लिच करता है, उससे रिलेटेड ये वीडियो है। तो गाइस, उसका सोल्यूशन हम लेकर आ चुके हैं अपनी इसी वीडियो में। तो गाइस, चलते हैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पर। इस वीडियो को आप पूरा वॉच करें और जैसा इस वीडियो में बताया गया है आप उसे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें और अपने पबजी में साउंड माइक ग्लिच की प्रॉब्लम को दूर करें। गाइस, आपको अपने सेटिंग में आना है और सर्च आइकन पर क्लिक करके उसमें प्राइवेट टाइप करना है। प्राइवेट डीएनएस करके एक ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करके आपको प्राइवेट डीएनएस प्राइवेट हॉटस्पॉट पर क्लिक करना है और उसमें डीएनएस पॉइंट गूगल टाइप कर देना है बड़े लेटर में। यहाँ सेव कर देंगे गाइस। तो गाइस, आपने देखा कैसी सिंपल सी ट्रिक से आप अपनी छोटी छोटी प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हैं। तो गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू सो मच गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।